कि अगर जिंदगी बर्बाद करनी है ना मेरे दोस्त, तो मोहब्बत जरूर करना। अगर किसी को चाहते हो ना मेरे दोस्त, तो मेरी मानो कभी इजहार मत करना। अरे चंद पैसों में मोहब्बत बिक जाती है यार, तुम ऐसी फालतू की मोहब्बत मत करना। अगर करते हो सच्ची मोहब्बत किसी से, तो काबिल बनना, क्योंकि यहाँ दिल जज्बात नहीं शान शौकत देखी जाती है। सच्ची मोहब्बत तो यारो आजकल ब्लॉक लिस्ट में बंद रह जाती है।